हाय। खांसने की वजह से आपकी नींद कई बार खुली होगी, लेकिन क्या कभी आपकी नींद छींकने की वजह से भी खुली है? नहीं, क्योंकि जब हम सो रहे होते हैं तो हमारी बॉडी की जो नर्व्स हैं जो ट्रिगर करती हैं हमारी छींक को, वो भी आपके साथ सो रही होती हैं। और हम कितनी भी कोशिश कर लें, लेकिन कभी भी आँख खोलकर हम छींक नहीं सकते हैं। छींक आते समय हमारी आँखें खुद ही बंद हो जाती हैं। छींक आने की जो स्पीड है काफ़ी तेज़ होती है, इसी वजह से पब्लिक प्लेस में जो आप छींक को रोकने की कोशिश करने लगते हैं, वो नहीं करना है। ये आपकी बॉडी को काफ़ी नुकसान पहुँचा सकती है। छींक के जो ड्रॉपलेट्स होते हैं, वो काफ़ी दूर तक जा सकते हैं, इसी वजह से हमेशा अपनी नाक को कवर करके ही छींकना चाहिए। वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताइएगा एंड मेक श्योर लाइक एंड सब्सक्राइब। बाय।